अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। वीडियो को देखने से पहले मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो वो करते चले जाएं और बेल आइकन को हिट कर दें ताकि मेरी रोज़ाना की वीडियो आप तक पहुँचती रहें। क्या है काली खांसी और इसकी अलामात क्या हैं। आजकल के मौसम में हर घर में हर उम्र के फ़र्द खुश्क खांसी के सबब गले में खराशों, बलगमी खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और बुखार में मुब्तला नज़र आ रहा है। खुश्क मौसम में सबसे तकलीफ़देह शिकायत खांसी की होती है, जिससे हर कोई जल्द से जल्द जान छुड़ाना चाहता है। खुश्क खांसी के इलाज से पहले इसकी वजूहात और फिर इलाज जानना ज़रूरी है। माहिरीन के मुताबिक खुश्क खांसी आमतौर पर वायरल होती है। ये खांसी मौसम के बदलने के दौरान मुतासिर करती है, जबकि इसकी दीगर वजूहात खुश्क हवा में सांस लेना, नज़ला और ज़ुकाम या किसी किस्म की एलर्जी जैसे कि डस्ट एलर्जी भी हो सकती है। खुश्क हवाओं के सबब गले में आने वाली खराशें और खांसी से निजात के लिए तमाम तर कोशिशें की जा रही होती हैं, जिनमें सिरप और गोलियों वगैरह का इस्तेमाल शामिल है। इन अद्वियात से अफाका चंद ही अफराद को होता है। खुश्क खांसी बाकी शिकायत के मुकाबले में सबसे ज़्यादा तकलीफ़देह होती है। इसके नतीजे में कमर और पसलियों में भी दर्द उठने लगता है, जबकि खांसी की शिद्दत के सबब सर दर्द आम बात है। खुश्क खांसी नहायत मुतअद्दी यानी छूतदार बीमारी है, जिसमें से पहले ज़ुकाम होता है, फिर खांसी होती है। चूँकि खांसी के साथ अंदर को दम खींचते हुए लफ्ज़ हूप की सी आवाज़ निकलती है, इसलिए इसको अंग्रेज़ी में हूपिंग कफ कहते हैं। काली खांसी दो किस्म के असबाब से होती है। असबाब वासला, इस मर्ज़ का बायस भी एक किस्म का खुरदबीनी जरासीम जो इसके दरियाफ्त करने वालों के नामों से मंसूब है, जैसे बेसिलस बोर्टेट। 1906 में इन्हें माहिरीन ने दरियाफ्त किया था। इसे बेसिलाई प्रेटोसिस कहते हैं, जो मरीज़ की नाक और मुंह की रतूबत में पाया जाता है। बस इस मर्ज़ की चूत मरीज़ के तनफ़ुस से और इसके असबाब के ज़रिए औरों को लग जाती है। असबाब साबका, इसमें चंद अमूर शामिल हैं। उम्र, इस किस्म की खांसी ज़्यादातर छोटे बच्चों बिलखसूस 2 से 5 बरस की उम्र के बच्चों को हुआ करती है, लेकिन शाज़ो नादिर जवान और बूढ़े भी इस मर्ज़ में मुब्तला हो जाते हैं, खुसूसन ऐसे लोग जिनको बचपन में बीमारी ना हुई हो। ये बीमारी उम्र भर में एक ही बार होती है, दोबारा नहीं होती। जिनसियत, बमुकाबला मर्दों के औरतों में ये बीमारी ज़्यादा होती है। ये बीमारी अमूमन वबा फैलाया करती है और ऐसी छूतदार है कि कभी कभी सिर्फ एक मरीज़ से सारे शहर में फैल जाती है। इसकी छूत यकीनन मर्ज़ की रतूबत और इसके बलगम के ज़रिए लगती है। मरीज़ के कपड़े ज़्यादातर इस मर्ज़ को फैलाने का बायस हुआ करते हैं। इस मर्ज़ की अलामात क्या हैं। इस मर्ज़ की अलामात को 3 दर्जों में तकसीम किया गया है। ज़ुकाम का दर्जा, छूत लगने की 4-5 रोज़ बाद खफीफ सा बुखार हो जाता है, साथ ही ज़ुकाम हो जाता है, नाक बहती है, छींकें आती हैं, आंखों से भी पानी आता है, फिर थोड़ी थोड़ी खुश्क खांसी उठती है। हफ्ता ऐसी सूरत रहकर खांसी शिद्दत से होने लगती है। नंबर 2, तिशनिच का दर्जा। इस दर्जा मर्ज़ में ज़ुकाम की अलामात में तख़फ़ीफ़ होती है, लेकिन खांसी में ज़्यादती हो जाती है और खांसी नौबत बनौबत उठती है। खांसी की नौबत या दौरा की सूरत हस्बे ज़ैल होती है। खांसी का दौरा या नौबत की कैफियत, खांसी का दौरा या बारी आने से पहले गले में सरसराहट या खराश वगैरह महसूस होती है, फिर खांसी उठती है और खांसते खांसते मरीज़ बेदम हो जाता है। इसका चेहरा सुर्ख हो जाता है, आंखें उभर आती हैं। शिद्दत मर्ज़ में कभी मुंह या नाक या कान से खून निकलता है। खांसते खांसते फेफड़ों से हवा खारिज होकर मुंह का रंग नीला या स्याह हो जाता है। इस तरह खांसते खांसते अक्सर कैह हो जाती है या लेसदार सफ़ेद बलगम खारिज होकर नौबत रफ़ा हो जाती है। खफीफ मर्ज़ में दौरे मर्ज़ के रफ़ा होने के बाद मरीज़ बच्चा अच्छा मालूम होता है, खाने को मांगता है, लेकिन अगर मर्ज़ शदीद हो तो दौरा के रफ़ा होने के बाद कमज़ोरी महसूस होती है, उज़लात, सीना में दर्द महसूस होता है, सर में दर्द होता है और बेखाबी की शिकायत होती है। छोटे बच्चों में खांसी के मारे ज़बान के नीचे ज़ख्म पड़ जाते हैं। खांसी के दौरों या नौबतों की तादाद मुकर्रर नहीं। जब मर्ज़ खफीफ हो तो दिन रात में सिर्फ 2-3 बार खांसी आती है, लेकिन अगर मर्ज़ शदीद हो तो 1 घंटे भर के अंदर 3-4 बार खांसी उठती है।
दिन की निस्बत रात को ख़ुसूसन रात के पिछले हिस्सा में खांसी ज़्यादा हुआ करती है। जब रात के वक्त खांसी की नौबतों में कमी हो तो मर्ज़ में अफाका की सूरत ख्याल की जाती है। कभी खांसी के वक्त गले में इस कदर सख्त तशनीज होता है कि दम बंद हो जाता है और तनफ़ुस की कोई आवाज़ सुनाई नहीं देती। अमूमन चौथे हफ्ते मर्ज़ में तखफीफ होने लगती है और 5-6 हफ्ता में सेहत बहाल हो जाती है। नंबर 3, अफाका का दर्जा। इस दर्जा में मर्ज़ की शिद्दत और इसके दौरों की तादाद में कमी आ जाती है और हूब की आवाज़ जाती रहती है। बलगम बआसानी खारिज होने लगती है और खांसी की वजह से जो कै होती है वो बंद हो जाती है, जिसमें रोज़ बरोज़ ताकत आने लगती है। आखिरकार खांसी बिल्कुल जाती रहती है और मरीज़ तंदुरुस्त हो जाता है। तशख़ीस मर्ज़। इब्तदाई दर्जा में इसका आम ज़ुकाम और खांसी से तशख़ीस करना मुश्किल होता है, लेकिन जब तशनीजी किस्म की खांसी बारी से आने लगे और हूब की आवाज़ पैदा हो तो फिर तशख़ीस में कोई शुबा नहीं रहता। मैंने इस मर्ज़ के 2-3 जवान मरीज़ भी देखे हैं जिनको खांसी में ना तो हूब की आवाज़ पैदा होती थी न कै होती थी, सिर्फ नौबत मनौबत शदीद खांसी होती थी जिसमें इनका दम बंद होने लगता था। अंजाम मर्ज़। यह मर्ज़ बज़ाते खुद मोहलिक नहीं। अवारिस मसलन नमूनिया वगैरह हो जाए तो अंजाम अमूमन ख़राब होता है। मरीज़ अगर छोटा बच्चा हो और इसके दांत निकले हुए हों तब भी नतीजा अमूमन ख़राब होता है। खुश्क खांसी से परेशान होने की बजाय मंदरजा झैल तजवीज़ किए गए आसान तरीक़ों को अपना कर इसका इलाज घर में ही किया जा सकता है। खुश्क खांसी के इलाज के लिए नहायत आसान घरेलू नुस्खा बताने जा रही हूँ। काली खांसी का दौरा खुली हवा में बहुत कम उठता है, लिहाजा अगर बच्चा को बुखार ना हो तो दिन भर बाहर रखें और अपने मामूली खेल कूद में मसरूफ़ रहे, लेकिन दूसरे बच्चों के साथ नहीं, ताकि इनको मर्ज़ की छूत न लग जाए। मौसम गर्मा में बच्चा को बाहर लेटाएं और मौसम सरमा में गर्म कमरे में, लेकिन कमरा में हवा की आमदरफ्त के लिए खिड़कियाँ, रोशनदान वगैरह खुले रखें। जब तक मर्ज़ की शिद्दत रहे ग़िज़ा, सियाल या कदरे गाड़ी ठोस दें, लेकिन बुखार न होने की सूरत में बच्चे की ग़िज़ा में तब्दीली की ज़रूरत नहीं। अक्सर बच्चों को खांसी के दौरा के बाद कै हो जाती है। अगर कै में ग़िज़ा का बेशतर हिस्सा खारिज हो जाए तो दौरा के 10 मिनट बाद दोबारा ग़िज़ा देनी चाहिए। इस तरह आइंदा दौरा तक ग़िज़ा हज़म हो जाती है। ग़िज़ा ज़ूद हज़म हो और थोड़ी मिकदार में खिलाएं ताकि कम वक्त में और सहूलत से हज़म हो सके। नीज़ दिन भर में 2-3 मरतबा की बजाय 5-6 मरतबा ग़िज़ा दी जानी चाहिए। नज़ले के दर्जा और खांसी के बाद कै हो जाने की सूरत में बुखार हो तो बच्चा बिस्तर पर रहे, अलबत्ता जिस्म को हवा के झोंकों से महफूज रखने के लिए हस्बे ज़रूरत बंदोबस्त ज़रूर किया जाना चाहिए। खुश्क खांसी पर काबू पाने और गले की खराशों में आराम के लिए नमक मिले नीम गर्म पानी से गरारे करना बेहद माउन साबित होता है। नीम गर्म पानी में डिस्प्रिन भी मिलाई जा सकती है। ये अमल दिन में 2 से 3 मरतबा या 4 बार भी दोहराया जा सकता है। उबलते पानी से भाप लेना भी मददगार साबित होता है। रात सोने से कबल भाप ज़रूर लें। खुश्क खांसी से निजात के लिए बार बार पानी का इस्तेमाल करें। नीम गर्म मशरूबात का इस्तेमाल करते रहें। हर घर के किचन में मौजूद गर्म मसाला जात में एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटीसेप्टिक खसूसियात पाई जाती हैं जो कि गले की खराशों और खांसी में माउन साबित होते हैं। इन गर्म मसाला जात को चाय के ज़रिए इस्तेमाल में लाया जा सकता है। इसके अलावा दिन में 3 बार 2 चम्मच शहद में 4 दाने पिसी हुई काली मिर्च मिलाकर चटाएं ताकि गले की खराशों में शहद आराम पहुंचा सके। 1 प्याली अंगूर का रस लें और अब इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर पिएं। ये खांसी का मौसर तरीन इलाज करार दिया जाता है। बादामों की 6-7 गिरियाँ रात में पानी में भिगो दें। सुबह छिलका उतारकर चीनी और मक्खन के साथ पीस लें और इस मुरक्कब को खा लें। ये खुश्क खांसी के लिए आजमूदा नुस्खा है। थोड़ी सी मिकदार में मुलट्ठी खा लें, इससे खांसी काफ़ी हद तक बेहतर हो जाएगी। और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। फिर मिलते हैं किसी और अच्छी सी वीडियो के साथ। कीप वॉचिंग, बी हेल्दी विद अलीन। अल्लाह हाफिज़।